चौधरी रंडी काकाती छिनारा वीडियो बनाओ। अब सासू तुम्हारी का बहुआ बेटियां बनाऊती रोक ले बड़ी पर्दा मती चौधरी हमें बहुत बदनाम करो। ले मोबाइल दिखाऊती थी वीडियो बनाओ। अब तुम्हारी नहीं है वीडियो बनाओ तो तुम्हारी कुछ और कर रही है। चौधरी कह रही है जूता चप्पल से बात हुई है थोड़ी अपनो नहीं समझ तो सर बड़ी कही वेगला चौधरी जोर रहा थी। अब नहीं सोशल मीडिया देख रही, सोशल मीडिया देखती है मतलब इज्जत में है, इज्जत में वीडियो बनाओ।